सीनियर इंस्पेक्टर की पत्मी है सलीट मारो क्या ये डिपार्टमेंट में नया नया भरती हुआ है मेडम इसने भी कॉम किया है और गोल्डमेंड लिस्ट भी है तो ये चपल लो और इसे सिल्वाकर घर भेज देना तो तुम ये कहना चाहते हो कि इंस्पेक्टर की बीवी का चपल सिल्वाकर नहीं दोगे सर मैंने ये पुलिस डिपार्टमेंट इसलिए जॉइन नहीं किया कि मैं इंस्पेक्टर की बीवी की चपल सिला दूँ या फिर कपड़े थो दूँ मैं इमान दारी से काम करके अच्छा पुलिस वाला बनना चाहता हूँ अगर पुलिस डिपार्टमेंट में सिंसिरली ट्रेट करना है तो करो वरना मैं ये नोकरी छोड़ दूँगा यही बात तुम उसके सामने कहोगे जिसके सामने कहने को कहेंगे मैं कहूंगा हाई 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 हे भगवार क्यों रे तुझ में थोड़ी भी अकल है या नहीं कितना वक्त हो गया तुमने अभी तक चपल नहीं सिलवाई बस मुफ्ट की रोड़ी खाना जानते हो काम नहीं करना है अरे अरे मैडम मैं भी इससे यही सवाल पूछ रहा था मैडम पता इसने क्या जवाब दिया मैं चपल सिलाने के लिए या किसी के कपड़े दोने के लिए डिपार्टमेंट में भरती नहीं हुआ ऐसा कहा इसने क्या कहा दो टकी का कॉंस्टिबल मुझसे जबार रड़ाते है इसको पुलिस की वर्दी की क्या ज़रूरत है चुप चाप इसे उतारा और रख दो और इस चपल को अच्छी तरह से धोकर साफ कर दो चुप रहने को कहा तो चुप हो जाना और तो के हाथों से मार खाना तुम जैसे लोगों का इस डिपाट्मिट पो होने का क्या फाइदा अच्छा ये बता कि तेरे पास लाज शरम नाम की कोई चीज है भी या नहीं अगर नहीं है न तो जो मैडम कह रही है वो चुप चाप कर और अगर थोड़ी सी भी है तो मर दे एक चाटा इसके काल पर कामिने अरे ये क्या इसने तुमारी बर्दी पर हाथ डाला ये एक चाटा इसके लिए एक्स्ट्रा एक पुलिस की हाथों तुने मुझे पिटवाया है ना अपने पती से कहकर तेरा ट्रांसफर किसी जंगल में नहीं करवाया ना तो आज सब के सामने कहती हूँ कि मैं इंस्पेक्टर की बीवी नहीं यहां थाने में क्या लफड़ा कर रही हो हमारे कॉंस्टेबल को धमकी दे रही हो मैं तुम्हें अभी इसी वक्त अंदर कर सकता हूँ समझी क्या क्या तुम भी उनसे मिल गए उससे उचिये वाभी बात कर दिया हो है यह यह तरा घर नहीं पुलिस स्टेशन है जल अंदर चल तेरी कर अपने पती से कहकर तुम लों की बात नहीं लगाई ना तो देख लेन अरे क्या दिखाएगी तुम्हें अलंदर यह तिन नहीं सुधरने वाले तीन दिन तक रखना होगा इसके मुझे अब दिखाती हूँ मैं कौन हो हाँ मुझे बंद कर दो ना वत्ति से बाहर कर दूँ